अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज की इस वीडियो में हमने एक पीसी रेडी किया है फरहान भाई के लिए और असद भाई के लिए। इनका ताल्लुक बिहाड़ी से है और इन्होंने हमसे रब्ता किया है। इसके अंदर हमने जो स्पेक्स लगाए हैं उसके अंदर Ryzen 5 8400 प्रोसेसर है, B650 4 स्लॉट वाला मदरबोर्ड है। इसके अंदर हम NVMe की बात करें तो 512 GB की ए डाटा की NVMe है, 1 TB की हार्ड है, 16 GB की रैम है, DDR5 5600 मेगाहर्ट्ज, 650 वाट की सप्लाई है MSI मैक के अंदर बॉक्स पैक, और 360 बोरा का कूलर लगाया इसके अंदर थंडर का। और इसके अलावा बात करें इसके अंदर RTX 3070 कार्ड लगाया हमने MSI के अंदर, और फ्रोजर का ड्रीमर केस हमने लगा के दिया है 4 फैंस के साथ। और ये पूरा पीसी 2,40,000 के अंदर हमने बाई को रेडी करके दिया। अगर आपको भी कोई इस तरह का पीसी चाहिए, इस तरह की डील चाहिए तो रब्ता करके बाय कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।